हेलो गाइस। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि जो आपके किचन्स में और आपके जो जो अलमारी होती है इसमें आजकल ये पैनल्स लगे होते हैं। ये पैनल्स जो बेसिकली काफ़ी कुछ टाइम बाद यूज़ करने के बाद टूट जाते हैं। ये देखिए, ये जो है मेरा अलमारी का पैनल जो है टूटा हुआ है। तो इसको फिक्स करने के लिए आप इसको चाहे तो घर में इजीली फिक्स कर सकते हैं। बेसिकली इसमें होता है कि जो इसका ये पार्ट होता है ये लूज हो जाता है और इससे इस पेज से निकल जाता है, तो इसकी वजह से ये फ्री हो जाता है और ये काम करना बंद हो जाता है। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि इसको किस तरह से रिप्लेस किया जाता है, और हो सके तो आप इसको रिपेयर भी कर सकते हैं। बेसिकली रिपेयर करने के लिए आप करना क्या है कि इसको खोलना है, ये ऐसे आपको खोलना है और ये जो है इसको ऐसे दबा के दोबारा से ये पेज आपको यहीं पे फिक्स कर देना है। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे आपको दोबारा से लगा देना है। ये पेज आपको यहाँ पे लगा देना है। बेसिकली आपको करना ही है, पर एक्चुअली क्या है कि मेरा ये जो चीज़ है इसकी ये घिस गई है, तो इसलिए ये फिक्स नहीं हो पाएगा, इसलिए मुझे इसको रिप्लेस ही करना पड़ेगा। वैसे तो उसके रिप्लेस करने के काफ़ी कम चांसेस होते हैं, क्योंकि जो इसका ये जो पार्ट होता है ये तक घिसता नहीं है, तब तक आप इसको रिप्लेस करने की जरूरत नहीं पड़ती। अगर आप फर्स्ट टाइम अगर आपको ये निकल गया है तो उसको ऐसे लगा के इसके ऊपर एक ये इसका पेज आराम से लगा सकते हैं यहाँ पे। चलिए मैं उसको इस रिप्लेस करना आपको दिखाता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल जो इसके पेचेस लगे हैं पहले ये रिमूव करेंगे हम। ये मैंने फर्स्ट पार्ट इसका रिमूव किया है। उसका सेकंड पार्ट ये देखिए, ये लीजिए। इसमें बेसिकली 4 पिच लगे होते हैं, 1 2 3 एंड 4। अब मैं इसमें नया ये पार्ट जो है इसमें लगाने जा रहा हूँ। देखिए ये मेरे पास इसका नया पार्ट है, ये देखिए। अब इसमें क्या है, ये निकल नहीं रहा है क्योंकि ये चीज़ इसकी एकदम नई है और ये फिक्स्ड है। देखिए ये एकदम नया पार्ट है इसका, एकदम फिक्स्ड है और एकदम सही है। देखिए ये देखिए, एकदम नया पार्ट है। तो चलिए इसको फिक्स करें। बेसिकली अगर आपको ये पुराने पार्ट की ये चीज़ अगर नहीं अगर घिसी है तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली आपको करना क्या है कि इसके यहाँ पे इसको ऐसे लगा के एक नट जो है, नट इसके साथ होता है, ये आपको यहाँ पर लगाना है। इसका नट ही बाहर निकलता है, तब इस नट को अगर लगा दें और अगर इससे काम चल जाए तो ठीक है, वरना आपको नया प्लेस करना होगा। तो देखिए मैं इसमें नया हैंडल लगा रहा हूँ। बेसिकली इसके 4 पिचेस होते हैं और जो आपका जो नया है उसमें भी ये है, ये देखिए ये ऐसा लगेगा और आप टाइट। नए में क्या है कि जो इसके पॉइंट्स हैं ये एकदम फ्रेश है, न्यू है और ये जल्दी से निकलेंगे भी नहीं। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि ये मैं किस तरह से लगाऊंगा।
ये भी मैं इसका सेकंड पेस्ट लगा रहा हूँ। बेसिकली इस पूरे पैनल में सारा खेल इन दोनों का ही है। अगर ये लूज हो जाता है तो ये बाहर निकल जाता है, और जिसके कारण ये जो है आपका डोर सेट खराब हो जाता है। आपको बेसिकली एक करना ही है, अगर कभी निकल जाए तो उसके अंदर लगा के इसका पेस्ट ऐड कर दीजिए। पर अगर ये घिस गया तो ये काम नहीं करेगा, आपको उस पर नहीं लगाना पड़ेगा। नए में भी इतनी दिक्कत नहीं है। आपको 4 पेज निकाल के मार्केट से नया लाना है। ये 150-200 रुपये का आता है। इसमें बेसिकली एक में 2 सेट होते हैं, एक नीचे का और एक ऊपर का। तो हम इसको भी लगाएंगे। ये देखिए, आप चाहे तो उसको इन दोनों को एक साथ भी लगा सकते हैं, ऐसे ज्वाइन करके। आप इसको ज्वाइन कीजिए और आप ऐसे इसको लगा सकते हैं। ये देखिए, आप इसको ऐसे भी लगा सकते हैं, या फिर आप चाहें तो उसको लगाने के बाद इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। आप पहले इसको ऐसे कीजिए, फिर आप इसको ऐसे हल्का सा प्रेस कीजिए, ये इसमें फिट हो जाएगा। ये देखिए, अब मैं इसमें बाकी ये नट्स लगा रहा हूँ। ये देखिए, अब आपको सबसे लास्ट में जब ये चारों नट लग जाएं, इसके बाद जो ये वाला नट है, मेन नट, इसको आपको अच्छे से टाइट कर देना है। लीजिए, ये देखिए, ये एकदम बढ़िया तरीके से वर्क कर रहा है और एकदम ठीक हो गया। ये देखिए, इससे पहले ऊपर वाला खराब हो गया था, तो मैंने पहले ये रिप्लेस किया था। उसके बाद अब ये खराब हो गया, मैंने अब ये रिप्लेस किया। ये देखिए, तो इसके ऐसे ही अगर आपके घर में ये किचन में कोई डोर सेट या कुछ भी खराब हो गया हो, तो आप इजीली ये यूज़ कर सकते हैं और इजीली इसको लगा भी सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए। थैंक यू।